अस्सलाम वालेकुम। मानी ट्रैक्टर में खुश आमदीद दोस्तों। ट्राली लोड हो गई है और तारें टाइट हो रही हैं। इसको निकालने के लिए ट्रैक्टर है फीएट 640 1979 मॉडल। देखते हैं निकलती है कि नहीं। अब रास्ते को साफ़ किया जा रहा है, सेट किया जा रहा है जहाँ से ट्राली गुजरेगी। अपनी मर्जी करो ना नहीं जी, नहीं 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 नहीं, बहुत मुश्किल है भाई, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। एक ट्रैक्टर और आ गया है फीएट 480। पीछे को धक्का लगाएंगे अब। गुड गुड गुड। जबरदस्त। ओ गुड गुड। वेल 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 वेल, वेरी गुड गुड। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ਹੁਣ ਸਹੀ ਆਂਦਾ ਸਰ ਉਹ ਤਾਂ ਮੱਠਾ ਪੈ ਗਿਆ।